जी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा जीएमसी गाड़ी है, तो चेकलाइट गाड़ी आ रही है बार बार इसकी। ठीक है, तो इसका कोड अभी आ रहा है, मैंने क्लियर किया, क्लियर होने से भी नहीं मतलब जा रहा। ये कोड आया इसका, तो समझ कैसे में तो अभी का फिलहाल पैडल दी यानी कि फिश लगा दी थी है, इंशाल्लाह चेक कर रहे हूँ लाइट गई या नहीं गई, सोचा करके लो चेक लाइट चली गई है। अभी चेक करते हैं स्कैनर लगा के, स्कैनर लगाने से गई है या नहीं गई। क्यों अभी ये देखना हिस्ट्री में अभी क्लियर नहीं किया, अभी चेक करते हैं। ये दोबारा किया हम लोगों ने, अभी चेक करते हैं ये कोड है कैमरा डोर का।